गाइस अभी हम बाइक सर्विस कराने के लिए घर से निकल चुके हैं। गाइस अभी हम पेट्रोल पंप पे पहुंच चुके हैं। अभी पेट्रोल डलाएंगे। नंबर बता दो तो उसको डालने नहीं। अभी हम चल चुके हैं। ओ यार बदमाश तेरा यार बदमाश। स्लोली स्लोली क्या नाम है? दुकान में हरियाणा रोडवेज। आ जाइए गाइस, एक एक टैग लगाते हैं। टीवीएस का शोरूम आ चुका है। सर्विस सेंटर भाई, मेरी अपनी बाइक सर्विस के लिए।